तोता पेड़ पर बैठकर मजे से जूस पीता है। तभी तोता देखता है जंगल में बारिश होने वाली है। तोता एक बहुत बड़ा तालाब खोदना शुरू करता है और तोता एक बहुत बड़ा तालाब बना देता है। फिर तोता आसमान की ओर देखता, तभी बहुत तेज बारिश होने लगती है और तालाब पानी से भर जाता है। फिर तोता पानी पीता है और बहुत सारे जानवर भी पानी पीकर अपनी प्यास बुझाते हैं। अब तोता सारे जंगल में पेड़ लगाता है और उसी तालाब से पानी भरकर पेड़ों पर पानी डालता है। सारा जंगल हरा भरा हो जाता है। लेकिन तोता रोने लगता है क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया है।